السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فضيلة مآب علماء مشائخ خطباء دعات ائمہ مدرسین اصحاب علم و فضل اور عزت مآب برادران اسلام احباب گرامی حاضرین کرام اور بالخصوص فضیلت مآب برادر معظم حافظ عبد الرحمن صاحب شیخوپوری حافظہ اللہ جو اس عظیم الشان کانفرنس کے منتظم اور مہتمم ہیں اور اس کی روح رواں ہیں اور وہ اپنی محبت اور اپنے تکریمی اور توقیری جذبات اور کلمات کے ساتھ علماء کا تذکرہ کر رہے ہیں لیکن مجھ فقیر اور پرتقصیر کے بارے میں جو ان کے جذبات ہیں میں ان کی قدر کرتا ہوں اور اللہ رب العزت کے حضور یہ دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ یہ ان کا حسن ظن ہے یہ ان کا گمان ہے لیکن من آنم کے من دانم مجھے اپنی کوتاہیوں اور اپنی تقصیروں کا خوب علم ہے. اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون یا اللہ یہ میرے بھائی میرے بارے میں جو کہتے ہیں تو اس پر میرا مواخذہ نہ فرمانا. وجعلنی خیرا مما یظنون اور جو یہ میرے بارے میں گمان کرتے ہیں مجھے اس سے بہتر بننے کی توفیق ارزاں فرمائے توفیق ارزاں فرمانا. واغفر لی ما لا یعلمون اور جو میری ایسی کمزوریاں ہیں جو بے شمار ہیں جن کا میں اعتراف اور اقرار کرتا ہوں یا اللہ تو وہ مجھے معاف فرما دے. اور ایک بات میں مزید عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سامنے تعریف اور توصیف جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمائی, اس سے منع فرمایا ہے بلکہ اس کی مذمت فرمائی ہے. اہل علم موجود ہیں. احصوا فی وجوہ المداحین التراب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ ہیں. اس لیے منہ کے سامنے تعریف نہیں کرنی چاہیے بلکہ یہ انسان کے فتنے میں مبتلا کرنے والی چیز ہوتی ہے. اور پھر ایسا ہوتا ہے کہ جس کا نام لیا جائے وہ تو یہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی بڑی چیز ہوں اور جس کا نام نہ لیا جائے وہ سمجھتا ہے کہ مجھے نظر انداز کر دیا گیا. حالانکہ سچی بات یہ ہے کہ جن کو اللہ رب العزت نے علم کی دولت سے نوازا ہے ان کو اللہ نے بڑا شان و مرتبہ عطا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ علم نافع کی دولت سے مالا مال فرمائے اور اس کے ساتھ عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے تو پھر تو بڑا اونچا مقام ہے. اور اگر انسان علم نافع سے محروم ہے اور علم نافع وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ اللہ کی خشیت پیدا ہوتی ہے اور انسان ربانی علماء کی صف میں شامل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ وہ علم نصیب فرمائے تو یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. جو اللہ نے مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے وہ کافی ہے اور اس کا اظہار کرنے کی ضرورت نہیں. بس اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تم وہ نصیب فرما دے, اللہ کی بارگاہ میں انسان کو وصل فلاحی نصیب دے. اور یہ دعوت اہل حدیث کانفرنس ہے, اس میں آپ کے سامنے مختلف علماء اہل حدیث کی دعوت کے جو مختلف پہلو ہیں ان کے بارے میں انشاءاللہ العزیز اظہار خیال کر رہے ہیں اور اپنے اپنے انداز میں ہر گلیلہ رنگ بوئے دیگر است ہر پھول کی اپنی خوشبو اپنی مہک
और उसका अपना रंग और उसकी अपनी कशिश होती है। आप वो समाअत फरमा रहे हैं, लेकिन मैं उसूली तौर पर आपके सामने अहले हदीस की दावत रखना चाहता हूँ, कुरान के हवाले से और सुन्नत के हवाले से। मैं तवक्को करता हूँ कि आप तवज्जो फरमाएंगे। हज़रात गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम को वसीयत फरमाई है, और वो वसीयत सूरत शूरा के अंदर अल्लाह ने बयान फरमाई है, शरा लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहा वल्लज़ी ओहैना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अक़ीमुद्दीन वला ततफर्रक़ू फीह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारे लिए दीन मुकर्रर किया है, शरा लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहा, जिसकी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को तलकीन फरमाई थी, वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम को भी इसी की तलकीन फरमाई थी, अन अक़ीमुद्दीन वला ततफर्रक़ू फीह, कि इस दीन को कायम करना, कायम रखना और इसमें तफरका ना करना, इसमें तफरीक ना करना, वला ततफर्रक़ू फीह। ये सारे नबियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वसीयत फरमाई, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इरशाद वादी है, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी सियाक के अंदर, हाफिज़ साहब तशरीफ़ फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे नबी को क्या कहा, فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ, ऐ मेरे पैगंबर, فَلِذَٰلِكَ فَدْعُ, आपने भी इसी चीज़ की दावत देनी है कि लोगों दीन को कायम करो, وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ, और इस दीन के अंदर तफरीक न करो, यानी दीन का कुछ हिस्सा मान लो और कुछ हिस्सा ना मानो। आज अफजल शेख साहब, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत फरमाए, वो बहुत अलमनाक तरीके से जिक्र कर रहे थे कि आलम कुफर किस तरह मुसलमानों के साथ इम्तियाजी सलूक करता है और मुसलमानों के मसाइल को किस तरह नज़रअंदाज करता है। सिर्फ नज़रअंदाज ही नहीं करता, बल्कि मुसलमानों के खून रेजी के लिए और उनको उनकी सरजमीन से बेदखल करने के लिए और उनको दर बदर करने के लिए साजिशें करके और मुख्तलिफ तदबीरें करके किस तरह मुसलमानों को उनके घरों से बेघर किया जाता है और उनकी खून रेजी की जाती है। कोई आज एक जगह नहीं, ये जगह जगह मक्तल सजे हुए हैं और लाशें तड़प रहे हैं और खून बह रहा है, ये सारा कुछ हो रहा है। ये जो कुछ हो रहा है उम्मत मुस्लिमा के साथ, इसकी वजह एक है और वो वजह समझने की ज़रूरत है, और उस वजह को समझकर फिर हमें उसका तदारुक और उसकी तलाफ़ी करने की ज़रूरत है। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कहा, फलिज़ारी का फ़द्रु वस्तकिन कमा उमिर तवला तत्तबी हवा हूँ वकुल आमंतु बिमा अंज़लल्लाहु मिन किताब व उमिरतु लियादिल बैनकुम व बैनक व उमिरतु लियादिल बैनकुम अल्लाहु रब्बुना व रब्बुकुम लना आमालुना व लकुम आमालुकुम ला हुज्जत बैनना व बैनकुम अल्लाहु यजमा बैनना व इलैहिल मसीर। ये आयत सूरह शूरा की बताती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसी बात का हुक्म दिया है, अकीमुद्दीन वला ततफर्रक़ू फ़ी फलिज़ालिका फ़द्उ, इसी की आप दावत दें, क्या कि दीन को कायम करो, वला ततफर्रक़ू फ़ी, और इस दीन के अंदर तफरीक न करें। तफरीक करने के दो माने होते हैं, एक माना तो ये है कि दीन का कुछ हिस्सा मान लिया जाए और कुछ हिस्सा छोड़ दिया जाए, दीन को किसी हिस्से को कबूल कर लिया जाए, उसे सीने से लगाया हुआ है, उसे अपनाए हुए हैं और कोई हिस्सा दीन का छोड़ दिया है, एक ये तफरीक है। वला ततफर्रकू फी, दीन के अंदर मुतफर्रिक ना हो, यानी कुछ को लेना और कुछ को छोड़ना, और दूसरा इसका ये माना है कि दीन की बुनियाद पर तुम्हारे अंदर तफरका नहीं होना चाहिए, तुम्हारे अंदर ग्रोहबंदियाँ और तुम्हारे अंदर इस तरह तहज्जुब नहीं होना चाहिए, इस तरह टोलियाँ नहीं होनी चाहिए, इस तरह तफरके और इस तरह ग्रोह और जमातें नहीं होनी चाहिए, बल्कि सबको एक मिल्लत और एक उम्मत बनना चाहिए। अल्लाह ने तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आने वाले सारे नबियों को ये कहा कि इन्ना हादी उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, तुम सारे के सारे पैगंबर एक उम्मत हो, एक जमात हो, हालांकि उनकी शरीयतें मुख्तलिफ थी, लिकुल्लिन जालना मिनकुम शिरातन व मिनहाजा, लेकिन उनका दीन एक था, वो एक अल्लाह की इबादत करने वाले थे और एक अल्लाह की इताअत करने वाले थे, और वो एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उतारे हुए दीन के पैरोकार थे, इसलिए वो सारे के सारे एक उम्मत थे,
इन हादी उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, एक मकाम पे फरमाया वा अना रब्बुकुम फाबुदून, मैं तुम्हारा रब हूँ मेरी इबादत करो। और सूरतुल मोमिनून में फरमाया वा अना रब्बुकुम फत्तकून, और इबादत और तकवा ये दोनों एक ही माना रखते हैं, ये दोनों एक ही मफहूम रखते हैं। तकवा का माना इबादत होता है और इबादत का माना तकवा होता है। बात दूसरी तरफ चली जाएगी इसलिए मैं इसको छोड़ता हूँ। तो सारे नबियों को एक उम्मत बताया और एक दीन को मानने वाले एक उम्मत ना बने और वो गुरो बंदियाँ हों उनके अंदर दीन की बुनियाद के ऊपर, ये किस तरह रवा हो सकता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेसत का जिक्र फरमाया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि वह अल्लाह फ़बई नकुलूबिकुम वलवन फ़क्तमा फ़िल अर्ज़ी जमीअ मा अल्लाह फ़बई नकुलूबिहिम, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो आपस में अरब लड़ते थे, झगड़ते थे, दुश्मनियाँ थी, अदावतें थी, और दुश्मनियों और अदावतों के सिलसिले इनके साल आ साल तक चलते थे और जंगें होती थी, इन सब को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी ज़ाते गिरामी के साथ जमा कर दिया। अल्लाह फ़बई नकुलूबिहिम अल्लाह ताला ने सहाबा को इकट्ठा कर दिया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी के ऊपर, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत के साथ उनको एक जमात बना दिया, एक उम्मत बना दिया। मुहाजरीन और अनसार और जितने मुसलमान थे सारे एक उम्मत थे। आज उस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के अंदर कितने गिरोह हैं, कितनी जमातें हैं और कितने फिरके हैं। हर कोई अपनी तरफ बुलाता है और वो कहता है कि मैं हूँ उस तरीके के ऊपर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था। लेकिन अहले हदीस वो जमात है, अहले हदीस वो ताइफा मंसूरा है जिसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ला तज़ालु ताइफतुन मिन उम्मती क़ाइमीन अलल हक़ ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम हत्ता याती अमरुल्लाह। एक जमात ला तज़ालु ताइफतुन मिन उम्मती, मेरी उम्मत का एक गिरोह कायम रहेगा, अलल हक़ मंसूरीन ज़ाहिरीन, हक़ के ऊपर हर हक़ के ऊपर कायम रहेंगे, अल्लाह उनकी मदद करेगा और वो ज़ाहिर नज़र आएंगे, लोगों को दिखाई देंगे। ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम, उनको बेयारो मददगार करने वाला और उनकी मुखालफत करने वाला उनका कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा, यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ैसला आ जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया की बिसात लपेटने का फ़ैसला फरमा दे। उस वक़्त तक ये जमात कायम रहेगी। और इमाम अली बिन मदीनी, इमाम अहमद इबन हम्बल और इमाम इसहाक़ बिन राहवे वो कहते हैं कि अगर ये जमात अहलुल हदीस की जमात नहीं है तो कौन सी जमात है? ये अहलुल हदीस की जमात है, ये अइम्मा हदीस कह रहे हैं, अली बिन मदीनी कह रहे हैं, अहमद इबन हम्बल कह रहे हैं, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह भी इसी हदीस को नकल करते हुए जब सही बुखारी में जिक्र करते हैं तो कहते हैं कि वह अहलुल इल्म वल फिक्र, और ये जमात अहले इल्म और दीन की समझ रखने वालों की जमात होती है। ये वो जमात है जो हक के ऊपर कायम रहेगी। तो इसका माना ये हुआ कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के अंदर एक जमात के बारे में खबर दी है कि वो हक के ऊपर कायम रहेगी और वो हक को लोगों के सामने पेश करेगी, हक के ऊपर चलेगी, हक की हिफाजत भी करेगी, हक का इबलाग भी करेगी और हक की अलम बरदार भी रहेगी, अलम बरदार भी होगी, उसकी इशात भी करेगी और उसका इबलाग भी करेगी और उस पर अमल करके भी दिखाएगी। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जमात के साथ रहने का हुक्म भी दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जमात के साथ हुक्म दिया है रहने का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इय्याकुम वल फुरका वालैकुम जमा, लोगो तफर्रुक और इख्तिलाफ से बचो, तफर्रुक और इख्तिलाफ से बचो, वालैकुम बिल जमा और इज्तिमाईयत और इकट्ठे रहने को लाजिम पकड़ो। फरमाया अल जमात रहमतुन, इकट्ठे होना, जमात के साथ रहना, इसमें अल्लाह की रहमत का नुजूर होता है। वल फुरकतु अज़ाबुन, और अलग अलग होने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आजमाइश और अजाब और इंसान फितनों के अंदर मुबतला हुआ। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया मनिल जमात या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल जमात कौन सी जमात आप इसके बारे में कह रहे हैं? अलैकुम बिल जमा, इस जमात को लाजम पकड़ना। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अना अलैहि व असहाबी अल यौम,
उस जमात को लाजिम पकड़ना जो उस तरीके पर हो जिस तरीके पे आज मैं और मेरे सहाबा है, आज मैं और मेरे सहाबा जिस तरीके पर है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके पर थे। अल्लाह के रसूल का तरीका था कि अल्लाह के रसूल सल्लम अल्लाह की वही की पैरवी करते, कुरान अल्लाह की वही है और हदीस भी अल्लाह की वही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया तो अनज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमा वअल्लमका मा लम तकुन तअलम, अल्लाह ने आप पर किताब व हिकमत यानी कुरान और सुन्नत नाज़िल फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया उतलु मा उहिय इलैका मिनल किताब, जो किताब अल्लाह ने आप पर नाजिल की है इसकी पैरवी कीजिए, इसकी तिलावत भी कीजिए, इसका इत्तबा भी कीजिए, और वत्तबे मा युहा इलैका मिन रब्बिक, जो अल्लाह की तरफ से आप पर वही किया जाता है आप उसी की पैरवी कीजिए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान करवाया कि नत्तबिउ इल्ला मा युहा इलैया, मैं तो सिर्फ उसी वही की पैरवी करता हूँ जो अल्लाह ने मेरी तरफ नाजिल की है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल दीन के बारे में वो भी वमा यंतिक अनिल हवा, या तो वो कुरान था या वो अल्लाह की वही थी जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने पैगंबर की जुबान पर नाजिल फरमाई। अपनी मर्जी और अपनी मंशा से दीन के अंदर अल्लाह के रसूल कोई बात नहीं करते। वमा यंतिक अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा, आपका फरमान या कुरान था या अल्लाह की वही थी, वो वही मतलूब है और वो मुताबत भी तिलावा है, और ये वही गैर मतलूब है, लेकिन ये वाजिब उत्तामील उसी तरह है जिस तरह कुरान वाजिब उत्तामील, वाजिबुल अमल है, वाजिबुल इत्तिबा है, कुरान मजीद भी और हदीस नबवी भी। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के पैरोकार थे और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा वो अल्लाह के रसूल के पैरोकार थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फरमाते सुना, जो सुना फौरन कबूल कर लिया, जो करते देखा फौरन अपना लिया, ये उनका तरीका था। और जो आज इस तरीके के ऊपर जमात है, जो आज इस तरीके के ऊपर जमात है, ये वो जमात है जिस जमात के साथ जुड़ने की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकलीफ अलैकुम बिल जमा, इस जमात को लाजिम पकड़ना, इस जमात के साथ जुड़े रहना। तो आज मेरे भाइयों हम अहले हदीसों को बिलखसूस हमारी नस्बत इस जमात के साथ है, सहाबा की जमात जिसके इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और जिसके अफराद तमाम अहले बैत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसके अफराद थे और तमाम असहाबे रसूल रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन अस्साबिकून अलअव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबऊहुम बिहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी रज़ा का सर्टिफिकेट दिया है और उनके साथ जन्नत का वादा किया है, वो सारे इसी वही के पैरोकार थे। तो आज जिस तरह सहाबा कुरान और हदीस के पैरोकार थे, इसी तरह कुरान और हदीस की पैरोकार बनने की दावत है, ये दावत है अहले हदीस की। और आज इस सियासत के दौर में और आज इस आलमगीर सफाकियत, आलमगीर वाहशियत और आलमगीर जुल्म ज्यादती के दौर के अंदर मुसलमानों के लिए कुरान की दावत क्या है? कुरान की दावत ये है कि ला तख़ज़ुल यहूद व नसारा औलिया बाज़ु मौलिया व बाज़, वो एक दूसरे के दोस्त हैं, हिंदू क्या, यहूदी क्या, ईसाई क्या, मजूसी क्या, और दुनिया के सारे मुल्हिद और दुनिया के सारे काफिर क्या, अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, सारा कुफर एक मिल्लत है, इनको दोस्त ना बनाओ, ये तुम्हारे साथ दोस्ती नहीं करेंगे। ला यालूनकुम खबाला, ये तुम्हें नुकसान पहुंचाने में कभी पता ही नहीं करेंगे, हमेशा तुम्हारा नुकसान करेंगे। वद्दू मा अनितुम, तुम्हें मुसीबतों में डालना चाहते हैं। कद बदतिल बगज़ाउ मिन अफवाहिम वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, इनके मुंह से जो तुम्हारे खिलाफ बुग्ज़ व अदावत के बयानात निकलते हैं वो तो तुम्हारे सामने हैं, लेकिन इनके दिलों में जो तुम्हारे खिलाफ बुग्ज़ व अदावत का जहन्नम जल रहा है, आग भड़क रही है, वो इससे बहुत ज्यादा है जिसका ये इजहार करते हैं, और जब इन्हें मौका मिलता है तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। हाँ तुम उलाई तो हिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, तुम दोस्ती के हाथ बढ़ाते हो उनकी तरफ और वो तुम्हारे साथ दुश्मनी करते हैं। अल्लाह अकबर, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि इनके साथ दोस्ती ना करो बल्कि इनको दुश्मन जानो, इनको दुश्मन जानो, ये तुम्हारे दुश्मन हैं। लेकिन आज ये हुक्म हमारे हुक्मरानों ने और हमारे दानिशवरों ने और हमारे सियासतदानों ने कुरान का ये हुक्म भुला दिया, इसको नज़रअंदाज कर दिया। अब वो दोस्तियाँ करते हैं, मुआहदे करते हैं,
और पैक्ट करते हैं और इनके साथ वो इत्तिफाकियों करके इत्तिफाक करके उन पर दस्तखत करते हैं कि हम इनकी पाबंदी करेंगे, लेकिन ये लोग जब इनको मौका मिलता है तो किसी अहद की, किसी मुआहदे की, किसी कानून की, किसी जाब्ते की कोई परवाह नहीं करते। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, ला यरकुबून फीकुम इल्लम वला जिम्मा, ये ना तुम्हारे बारे में किसी दोस्ती, किसी रिश्ते, किसी इंसानियत के हक का कोई ख्याल करते हैं और ना किसी हलफ, ना किसी मुआहदे और ना किसी दस्तूर और किसी कानून का लिहाज करते हैं। ला यरकुबून फीकुम इल्लम वला जिम्मा युर्ज़ूनकुम बिअफवाहिहिम वताबा कुलूबुहुम, सिर्फ मुंह की बातों से तुम्हें राजी करते हैं लेकिन इनके दिल तुम्हारी दुश्मनी से भरे हुए हैं। ये बात कुरान मजीद की बात है, ये आज हमारे हुक्मरानों को समझ में नहीं आती। अल्लाह इनको समझा दे और ये इनकी आंखें खुल जाएं कि ये जिनसे हम भीख मांगने जाते हैं अमन और सलामती की, ये हमें अमन और सलामती देने वाले नहीं हैं। अमन और सलामती अगर मिलेगी तो इस्लाम के अंदर मिलेगी, अमन मिलेगा तो ईमान के अंदर मिलेगा, सलामती मिलेगी तो इस्लाम के अंदर मिलेगी। अल इस्लाम ये सलामती का नाम है। अल्लाह यदू इला दारिस्सलाम, अल्लाह रब्बुल इज्जत दारुस्सलाम की तरफ दावत देते हैं। दारुस्सलाम एक तो वो है जहाँ जन्नत है और वहाँ कोई दुख आजार नहीं होगा, और दूसरा दारुल इस्लाम ये दारुस्सलाम होता है जहाँ अदल होता है, जहाँ इंसाफ होता है, जहाँ अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। और बरकतों और रहमतों के नुजूल का रास्ता अल्लाह ने कुरान मजीद में जो बताया है वो यही है कि लोगों ईमान लाओ, लोगों ईमान लाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़ला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्लु, ऐ ईमान के दावे करने वालों सही मानों में हकीकी ईमान लेके आओ अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल पर। ईमान का माना क्या होता है? अल्लाह की बात पर यकीन करना, उसकी तस्दीक करना, उसको मानना और उसको मानकर फिर उसके मुताबिक अमल करना। आमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं, वनहू लहू मुस्लिमून, और हम उसके फरमा बरदार हैं। अगर उसको मानते हैं तो उसकी भी मानो, और उसको मान के उसकी ना मानना ये कोई ईमान नहीं है, ये मोमिनों का वतीरा नहीं है, ये अहले ईमान का रास्ता नहीं है। जो मोमिन होते हैं वो तो कहते हैं आमन्तु बिल्लाह, मैं अल्लाह पर ईमान ले आया, वो असलमतु लिल्लाह रब्बिल आलमीन, और मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का मुती और फरमा बरदार बन गया। तो इस्लाम अल्लाह की फरमा बरदारी का नाम है, और ईमान जो है ये इस चीज़ का नाम है कि इंसान अमन के अंदर आ जाता है, लोगों के लिए भी अमन का पैगाम पर होता है। अल-मोमिनु मन अमिनहु अन-नास वला तिमाईहिम व अमवालिहिम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन वो होता है जिससे किसी की जान को, किसी के माल को, किसी की इज्जत को कोई ख़तरा नहीं होता, मोमिन वो होता है। और मुसलमान वो होता है जो सलामती का पैगाम पर होता है, जो लोगों के लिए सलामती का पैगंबर होता है, सलामती का पैगाम लेके जाता है, अस्सलामु अलैकुम, तुम्हारे ऊपर सलामती हो मेरी तरफ से। और मोमिनों के लिए अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो होता है जो मुसलमान उसके हाथ और उसकी ज़ुबान से महफूज रहते हैं, और वो अपने दुश्मनों के साथ भी अदल करता है, दोस्तों के साथ भी अदल करता है। अगर उसका कोई दुश्मन हो वहाँ भी बेइंसाफ़ी और जुल्म की इजाज़त नहीं है मुसलमान को, और अगर कोई उसका अपना हो तो वहाँ भी बेइंसाफ़ी की इजाज़त नहीं है कि जानबदारी करके उसका, उसकी रू रियायत करते हुए उसको बचा ले और किसी की रियायत करते हुए किसी के ऊपर जुल्म कर दे, कुरान इसकी इजाज़त नहीं देता। अल्लाह रब्बुल इज्जत का वाज़ह कानून है, ला यज़रिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अन सद्दुकुम अन मस्जिदिल हरामी अन तअतू व तअवनू, इन्होंने तुम्हें रोका है तुम इनके साथ ज़्यादती ना करो, दुश्मन के साथ भी इंसाफ करो और अपनों के साथ भी इंसाफ करो, ये कुरान की तालीम है। लेकिन इनके पैमाने और हैं, ये काफिर हैं, ये कभी भी तुम्हारे साथ अदल और एहसान वाला मामला नहीं करेंगे। अदल और एहसान वाला मामला अगर करेगा तो वो अहले ईमान करेंगे, अहले इस्लाम करेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें ये कुरान मजीद में तालीम दी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो जिस तरह उससे डरने का हक है, और तुम्हें मौत आए तो फरमा बरदारी की हालत में मौत आए, कब पता है किसी को किसी मौत आ जाएगी, इसलिए इंसान को हमेशा अल्लाह की फरमा बरदारी के अंदर रहना चाहिए। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने इस आयत का मफहूम बयान करते हैं, अल्लाह का तकवा जैसे उसका तकवा अख्तियार करना चाहिए, उसका माना ये है अयुताफला योसा, अल्लाह की फरमा बरदारी की जाए और उसकी नाफरमानी ना की जाए, जो हुक्म है उसे पूरा किया जाए, जिससे मना कर दिया उससे बाज रहा जाए, और
युश्कारा वाला युक्फर, और अल्लाह का शुक्र किया जाए उसकी नाशुक्री न की जाए। वही युज़करा वाला युनसा, और अल्लाह को याद रखा जाए और कभी उसे फरामोश न किया जाए। ये अल्लाह का तकवा है। ईमान और तकवा, अगर ये दो चीज़ें मुसलमान अख्तियार कर लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है कुरान में। क्या वादा है? अल्लाह फरमाता है वकान हक्कन अलैना नसरुल मोमिनीन, अहले ईमान की मदद करना हमारे जिम्मे लाजिम है। आज अगर मदद नहीं हो रही तो इस वजह से कि हमने दीन में तफरीक की हुई, सियासत से दीन को निकाल दिया हमने। हमारी सियासत की बुनियाद दीन नहीं है, हमारी अदालतों की बुनियाद दीन नहीं है, हमारी मईशत की बुनियाद दीन नहीं है, और हमारी सकाफत की बुनियाद दीन नहीं है, हमारी मुआशरत की बुनियाद दीन नहीं है। यहाँ से निकाल दिया हमने। सिर्फ बहुत थोड़े लोगों ने नमाज रोजे के लिए दीन को रखा हुआ है। अक्सरियत ने नमाज रोज़ा भी छोड़ दिया, ज़कात भी छोड़ दी, सूद को हलाल कर लिया, सूदी कारोबार कर लिए। झूठ हमारी तजारत बन गई, झूठ हमारी सियासत बन गई, मुनाफ़त हमारी चालाकी और हमारी होशियारी बन गई। ईमान से निकल गए, मुनाफ़त अख्तियार करके अमली निफाक। अल्लाह अकबर। इज़ा हद्दस कज़बा, बात करता है तो झूठ बोलता है, वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है। जब किसी से साथ झगड़ा हो जाता है तो हर गलत काम करने के लिए तैयार हो जाता है। इज़ा ख़ासम फ़जरा, और जब उस अमानत उसके सुपुर्द की जाती है तो उसमें खयानत करता है। ये अमली मुनाफिक है। ये अमली निफाक तो हर तरफ फैला हुआ है, पूरा मुआशरा इस मुनाफिकत से भरा हुआ है। बल्कि एतकादी निफाक, ज़ालिक बिअन्नहुम करिहू मा अन्ज़लल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीन इनको पसंद नहीं है। कहाँ हमारी औरतों को पसंद है दीन की पाबंदियाँ, कहें हमारा दानश्वरों को पसंद है दीन की पाबंदियाँ, कहें हमारा कहाँ हमारे इन तालीम याफ्ता को पसंद है दीन की पाबंदियाँ। कहते हैं दीन आज़ादी, ये दौर आज़ादी का दौर है, इंसान खुद मुख्तार है, जैसे चाहे ज़िंदगी गुजारे, जो चाहे करे। नहीं, दीन कहता है कि नहीं, दुनिया सिजनुल मोमिन, दुनिया मोमन के लिए कैद खाना है। अल्लाह की पाबंदी के अंदर ज़िंदगी गुजारनी है, उसके हुदूद के दायरे में रहना है, उसके अहकाम की पाबंदी करनी है, और उसके ममनू करदा और मुहर्रम हराम करदा चीज़ों से बच के ज़िंदगी गुजारनी है। हाँ, काफर के लिए जन्नत है, जैसे चाहे ज़िंदगी गुजारे, लेकिन उसका नतीजा फिर अबदी अबदी जहन्नम है। और आज जिसने पाबंदी के साथ ज़िंदगी गुजार दी, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत में उससे पूछेगा, बता बंदे तेरी मर्ज़ी क्या है, मैं तेरी मर्ज़ियाँ पूरी करूँ, तेरी मर्जियां पूरी करूं। और मर्जियां पूरी होंगी, जो चाहेगा जो मांगेगा मिलेगा। अल्लाह फरमाएंगे और मांग फिर मिलेगा, फिर अल्लाह फरमाएंगे और मांग फिर मिलेगा। जब तीन दफ़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मंगवा मंगवा के देंगे तो फिर कहेंगे और मांग, कहेगा या अल्लाह मेरी तो मांग खत्म हो गई, मेरे पास तो रहा कुछ नहीं। फरमाया तेरी मांग खत्म हो गई, मेरी देन खत्म नहीं हुई, मैं और भी देने वाला हूँ। अब दुनिया में अगर इंसान ऐसी इस्लाम वाली ज़िंदगी गुजारे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको ऐसी ज़िंदगी अता फरमाएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया अगर अहले ईमान, वलौ अहलल कुरा आमनू वत्तकौ, अगर बस्तियों के रहने वाले ईमान वाली ज़िंदगी अख्तियार कर लें, तकवे वाली ज़िंदगी अख्तियार कर लें, लफतहना अलैहिम बरकात मिन समाई वल अर्ज़, आसमान से भी बरकतों के दरवाजे खोल देंगे, ज़मीन से भी बरकतों के दरवाजे खोल देंगे। फिर IMF के सामने कशकोल लेके जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, फिर किसी वर्ल्ड बैंक के सामने जाके नाक रगड़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी। वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्ज़, आसमान और ज़मीन के खजाने उस अल्लाह के पास हैं। और अल्लाहुल गनी व अंतुमुल फुकरा, वो गनी जब तुम्हें गनी करने पे आए तो फिर ये सारे मिलके तेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। इन तस्बिरु व तत्तकु ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, अगर तुम सब्र और तकवे वाली ज़िंदगी अख्तियार करोगे तो सारी दुनिया के काफर मिलके तुम्हें कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आज अगर हमारा ये जवाल है, ये इन्हितात है, ये बेअदबी है, और खून हमारा बहता है, और बच्चे हमारे यतीम होते हैं, और बेटियां और बहनें हमारी बेवा होती है, और किसी को तरस नहीं आता, तो इसकी वजह क्या है? अल्लाहु अकबर। वो जुर्म जो अल्लाह ने यहूदियों का बयान किया था वो क्या था? अफतोमिनून बिबादिल किताबी व तकफुरून बिबाद, कुरान का, किताब का, अल्लाह की शरीयत का, अल्लाह के दीन का एक हिस्सा मानते हो और एक हिस्सा छोड़ते हो। सुन लो, जो ऐसा करेगा, फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, जो कुछ मानेंगे, कुछ छोड़ेंगे, कुछ लेंगे, कुछ तर्क कर देंगे, मर्जी का ले लिया, ना मर्जी का छोड़ दिया, जो ऐसा करेंगे उसका इंजाम ये है कि खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, दुनिया के अंदर अल्लाह उसको जलील कर देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़िल्लत से निकलने की तौफीक अता फरमाए। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नुस्खा बता दिया है, नुस्खा बता दिया है, फरमाया क्या,
इजा तबाया तुम बिलईना, फरमाया जब लोगों मुसलमानों तुम लोग हीले बहानों से सूद खोरी शुरू कर दोगे, तबाया तुम बिलईना व तखस तुम अजनाब अल बकर, और तुम गाय की दुमों को पकड़ के खेती बाड़ी में लग जाओगे और तुम फार्मिंग में लग जाओगे, तुम फार्म बनाओगे और तुम जो है खेती बाड़ी के अंदर अपने खेत खलियान के अंदर मशगूल हो जाओगे। व तरकतुमुल जिहाद फी सबीलिल्लाह, और वो तुम्हारा जो एजाज था जो ये जो जिहाद अल्लाह ने अपने नबी को लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली इसलिए भेजा था कि वो इस दीन को सारी दुनिया के दीनों पर गालिब करे। ये दीन के गलबे का पैगाम लेकर आए थे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस जिहाद को तुमने छोड़ दिया, दुनियादारी में पड़ गए, हीले बहानों से सूद खोने खाने लगे, अब तो हीले बहानों की बजाय खुलम खुला सूद खाते हैं। शरी अदालत के फैसले मौजूद हैं लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है उनको स्टे दे देता है और उनको मुअत्तल किए हुए है। सूदी मईशत से जान नहीं छूटती और सूद पर कर्जे ले लेके कौम और मुल्क को गिरवी रखा हुआ है, बल्कि बेच दिया है दुश्मनों के हाथों में और वो मुसल्लत कर रहे हैं। तो सूद के हीले बहानों से खाओगे और गाय के दुम पकड़ के खेतों खलियानों में और फार्मों में लग जाओगे, फिजर व जर उनके फार्म बनाकर उनका दूध बेचोगे और उनकी दूध की प्रोडक्शन बेचोगे। व तरकतुमुल जिहाद फी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में जिहाद छोड़ दोगे तो सल्लतल्लाहु अलैकुम जुल्ला, अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर जिल्लत मुसल्लत कर देगा। आज जिल्लत का शिकार है, आज खिज़्युन फिद दुनिया का शिकार है उम्मत मुस्लिमा। इसकी ज़रूरत है कि हम इस दीन की तरफ लौटें, जैसा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला यंजूहु, ये जिल्लत और ये खिज़्य और ये इन्हितात और ज़वाल ख़त्म होने वाला नहीं है। हत्ता तर्जिउ इला दीनिकुम, जब तक तुम अपने दीन की तरफ पलट के नहीं आओगे। और कौन से दीन की तरफ पलट के आना है ये भी सुन लें, ये दावत अहले हदीस कॉन्फ्रेंस है। मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुना के बात ख़त्म करता हूँ। अबू वाकद अल-लैसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हम बैठे हुए थे और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फितनों का जिक्र फरमा रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फितने आएंगे, तो सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह फितनों के दौर में हम क्या करें। तो अल्लाह के रसूल ज़मीन पर तशरीफ़ फरमाते, चटाई बिछी हुई थी, आपने चटाई के ऊपर ऐसे हाथ रखा ज़ोर से चिमटा कर, फरमाया दीन के ऊपर इस तरह कायम हो जाना जिस तरह आज मैं इस चटाई के ऊपर अपने हाथ को जमाए हुए हैं। दीन के ऊपर जम के रहना, दीन के ऊपर कायम रहना। और हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसी हदीस के अंदर इस अगले टुकड़े के रावी हैं, ये मौजम तबरानी की सही हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों का जिक्र फरमाया और उस फितनों के जिक्र के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फितने आएंगे। तो सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह हम क्या करें, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तर्जऊना इला अमरिकुमुल अव्वल, अहले इलम बैठे हुए हैं, तुमने अपने पहले तरीके की तरफ पलट के आना है। नए दीन, नए फितने, नए फकर, नए फलसफे नहीं, अल-अमरिकुमुल अव्वल वही तरीका जो रसूलुल्लाह लेके आए, और सहाबा उस पर चलते रहे, अहले बैत उस पर चलते रहे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुलफा उस पर चलते रहे, और उम्मत के अहले खैर के ज़माने के ताबईन और तबा ताबईन उसके ऊपर चलते रहे। उस दीन की तरफ पलट के जाना है, ये अहले हदीस की दावत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस दावत को दिल और जान से कबूल करने और इसका दुनिया में अलम बुलंद करने और इसी दावत को फैलाने की तौफीक अता फरमाए, और इस बरादर मुअज़्ज़म की मेहनतों और कोशिशों में अल्लाह बरकत फरमाए कि इन्होंने बहुत खूबसूरत इंतज़ाम किया और मेरे जैसे तालिबे इल्म की भी ये तालिबे इल्माना बातें आपके सामने पहुँचाने का एक बहुत खूबसूरत मौका अता फरमाया। अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे और इनकी कोशिशें और काबशें कबूल फरमाए, और क्यों ना हो ये अजीम बाप के बेटे हैं और उनके लिए सदका जारिया हैं। अल्लाह ताला इनको सलामत रखे, और अल्लाह उन हमारे सारे बुज़ुर्गों को जिन्होंने अहले हदीस की दावत मुल्क के चप्पे चप्पे में, करिया करिया और बस्ती बस्ती में घूम घूम कर दिन रात एक करके अपनी ज़िंदगी के चैन और आराम कुर्बान करके पहुँचाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और हमें इस दावत को ज़िंदा रखने और इसको फैलाने और इसको कायम करने और अपनी ज़िंदगियों में इस दावत के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।